हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू स्टडी एंड एंटरटेनमेंट। स्वागत है आपका हमारे चैनल स्टडी एंड एंटरटेनमेंट में। तो इस वीडियो में झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन पंचायत सचिव लिपिक एग्जामिनेशन के बारे में चर्चा करने वाले हैं। पंचायत सचिव एग्ज़ाम का जो टाइपिंग टेस्ट या फिर ट्रेड टेस्ट होने जा रहा है, उनका ट्रेड टेस्ट कब होगा। रिजल्ट के समय बताया गया था कि अप्रैल के लास्ट वीक में टेस्ट लिया जाएगा, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। इलेक्शन के कारण लेट हो रहा है, डेट अभी तक आया नहीं है। क्या हो रहा है क्या नहीं, सारी चर्चा करेंगे। तो झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने इसके बारे में खुद बताया है, तो देखते हैं क्या खबर है। क्या तो ऑफिशियल न्यूज़ देंगे या ऑथेंटिक न्यूज़ देंगे। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि बहुत सारे फ्रेंड्स ये कह रहे हैं कि उनके पास नोटिफिकेशन वीडियो का नहीं पहुंच पा रहा है। उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब भी किया लेकिन नोटिफिकेशन नहीं पहुंच पा रहा। तो इसका कारण ये है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ आपको बेल आइकन को भी क्लिक करना है, ताकि वीडियोस यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस हैं ताकि और मेरा वीडियो आप तक नहीं पहुंच पा रहा होगा। और जब आप बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा तो आपके पास नोटिफिकेशंस पहुंच जाएगा और आप मेरे वीडियो को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन भी दबाएं। तो चलते हैं इस वीडियो में, देखते हैं टाइपिंग ट्रेड टेस्ट के बारे में आयोग ने क्या बताया है। और हमारे कुछ स्टूडेंट्स कुछ कैंडिडेट वहां पहुंचे भी थे, रिज़ल्ट के लिए प्रदर्शन करने के लिए गए थे, ताकि रिज़ल्ट के बाद टाइपिंग टेस्ट लिया जाए और जल्दी से भर्ती प्रक्रिया पूर्ण हो, जल्दी से जॉब मिले, क्योंकि बेरोज़गारी का समय है। और बहुत सारा टाइम पास भी आयोग ने कर चुका है। इसके पीछे जो एग्ज़ाम हो रहा है उसका रिज़ल्ट आ रहा है, सब कुछ क्लियर हो रहा है, लेकिन इस एग्ज़ाम को बैकलॉग में बायकॉट कर दिया गया। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बहुत सारे छात्रों का भविष्य है। तो देखते हैं कहाँ क्या हो रहा है और न्यूज़पेपर में क्या खबर छपी है, बताएंगे। ऑफिशियल खबर है, कोई फेक न्यूज़ नहीं है, तो बने रहें। तो फ्रेंड्स, ये है प्रभात खबर में न्यूज़ छपी थी, टाइपिंग परीक्षा शीघ्र लेने की मांग को लेकर अभ्यर्थियों का प्रदर्शन। तो आयोग के पास देखिए इतने सारे कैंडिडेट पहुंचे हैं, बहुत कम ही पहुंचे हैं, फिर भी दबाव बनाया जा रहा है हर तरीके से। तो यहाँ पर है कि इंटरमीडिएट स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का मामला है। अभ्यर्थी बोले आयोग का रवैया निराश करने वाला। जरूर और निश्चय ही निराश करने वाला है। इसमें कहने की बात क्या है, तो निराश करने वाला आयोग का रवैया है, क्योंकि रवैया बहुत ख़राब रवैया अपना रहा है। इतना दिन 2 सालों से लटका के रखा गया है। कई स्टूडेंट्स, कई कैंडिडेट्स इसके लिए वेट कर रहे हैं, बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, उन तैयारी भी कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे तैयारी करने की ज़रूरत है और टाइपिंग टेस्ट ज़रूर लिया जाएगा। हमें लगता है कि सूचना मिल रही है कि लोकसभा चुनाव के ख़त्म होते ही इसके लिए डेट निकाल लिया जाएगा। तो तैयारी में बने रहने की ज़रूरत है, नहीं तो फिर प्रिपरेशन ख़राब हो जाएगा। तो देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। इंटरमीडिएट स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के तहत टाइपिंग परीक्षा शीघ्र लेने की मांग को लेकर मंगलवार को अभ्यर्थियों ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों के प्रदर्शन को देखते हुए आयोग के अधिकारियों ने उन्हें बातचीत के लिए बुलाया। आयोग के अधिकारियों ने अभ्यर्थियों से स्पष्ट रूप में कहा कि सब एक सप्ताह के अंदर, यानी कि एक सप्ताह के अंदर यहाँ पे क्या दिया जाएगा, तो एक सप्ताह के अंदर मॉक टेस्ट के लिए वेबसाइट पे लिंक होगा। तो जब भी लिंक आएगा हम अपने वीडियो में बताएंगे, सारी लिंक से कैसे टेस्ट करना है, मॉक टेस्ट सारी बताएंगे। तो वीडियो में बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। लेकिन अभी टाइपिंग परीक्षा नहीं ली जाएगी। यहाँ पे क्लियर किया गया है कि टाइपिंग परीक्षा अभी नहीं ली जाएगी, यह परीक्षा बाद में ली जाएगी, यानी कि चुनाव के बाद में ली जाएगी। तो ये गलत रवैया है। चुनाव के कारण छात्रों का करियर पे नहीं लगाना चाहिए। फिर भी जो हो रहा है वो बता रहे हैं हम, रवैया निराश करने वाला जरूर है। इंटरमीडिएट संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का रिजल्ट फरवरी में प्रकाशित हुआ था। 2 माह बीतने के बाद भी टाइपिंग परीक्षा नहीं ली जा रही है। परीक्षा की तिथि भी घोषित नहीं की जा रही है। अभ्यर्थियों ने शीघ्र टाइपिंग परीक्षा लेने की मांग की है। तो वीडियो समाप्त करते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।